यही है धरती का सबसे बड़ा अमृत, क्योंकि अगर इसे एक बार खा लिया तो आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम तुरंत ठीक हो जाएगी। बस उसके लिए एक नींबू को 2 हिस्सों में काट कर उसके बीज निकाल लो। अब कांटे वाला चम्मच लेकर इस नींबू में इस तरह अच्छे से चुभो दो। फिर लो 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, पिसी हुई चीनी और चुटकी भर हल्दी डालकर इन सबको अच्छे से कूट कर मिक्स कर लो। अब इस मिश्रण को नींबू के ऊपर छिड़क दो और कांटे वाले चम्मच से नींबू में चुभो दो। इसके बाद नींबू को लो, फ्लेम पर हल्का सा भून लो। अब आप चाहें तो सीधे इसे चूस सकते हैं, या फिर अगर बच्चों को देना है तो नींबू का रस निचोड़कर इसमें थोड़ा शहद मिलाकर बच्चों को पिला दो। मात्र एक ही बार के इस्तेमाल से आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो एक बार इस आयुर्वेदिक नुस्खे का इस्तेमाल जरूर करें और हमें फॉलो करना ना भूलें।